टीटू की अलार्म घंटी। चूहे का बच्चा टीटू हर रोज स्कूल देर से पहुंचता था। टीचर ने कहा, समय पर आना बहुत जरूरी है। अगले दिन टीटू ने अपने खिलौनों की घंटी को अलार्म बना दिया। सुबह वो पहली बार समय पर उठा। मम्मी बोली, वाह, आज तो टीटू जल्दी जाग गया। स्कूल में टीचर ने उसकी तारीफ की। अब टीटू हर काम समय पर करता है। अली भैया सबको बताते हैं, बच्चों, समय पर उठना एक अच्छी आदत है। जो समय की कद्र करता है वही आगे बढ़ता है।